شبکت روئی شبکت روئی فاروق عطا ادروئی فاروق عطا ادروئی اللہ ملک غلام اللہ ملک غلام اشر کد شرو اشر کد شرو ہللویا ہللویا ما ہلیل ال ما ہلیل ال فاروق یشوا فاروق یشوا کبود یشوا کبود یشوا کدول یشوا کدول یشوا دارک یشوا دارک یشوا قابر یشوا قابر یشوا احمد یشوا احمد یشوا ہللویا ہللویا ریگولر ہم ہر یوم شبت کو جیسے اکٹھے ہو کر بائبل بائبل باتوں کو بائبل سے سیکھتے ہیں. یہ ہم سب کو عاشق ہیں, آپ ہم سب کے لیے دعا میں رہیں کہ ایسے ہی ہم ان باتوں کو لے کر آگے بڑھتے جائیں, کیونکہ جب تک ہم سچائی کو نہیں جانیں گے سچائی ہمیں آزاد نہیں کرے گی. ضروری ہے کہ ہم یہوبا کے وچن کو جانیں اور سمجھیں. مل کر بولیں گے ہاللویا. تو میں تھوڑا سا ریپیٹ کرنا چاہتا ہوں کہ پچھلے سپتاہ میں یوم شبت میں ہم نے ایک شبد لیا تھا دابیر. بولیے جسے بولے دابیر. اگر ہم اپنی بھاشا میں بولیں گے تو کیا کہیں گے؟ ہاں وچن یا شبد. تو ہم نے دیکھا تھا کہ جیسے یونا ایک نیا ایک وچن کے اندر لکھا ہے کہ آدی میں وچن تھا, وچن یہوبا کے ساتھ تھا اور وچن ہی. تو ہم نے اس کو کھولا, پھر ہمیں پتہ چلا اس کی ویلیو کو ہم نے دیکھا. تو اس طریقے سے ہم نے دیکھا کہ جو وچن وہ دعا جو ہمیں پتر تک لے کر آتا. ہم نے دہلت کو دیکھا تھا, بیت اور ریش کو دیکھا تھا. دہلت دروازہ ہے, بیت ریش پر یعنی کے پتر. تو تینوں کو جب ہم جوڑتے ہیں تو وہ بن جاتا ہے وچن. وچن دہلت ہے جو ہمیں بر کے پاس لے کر آتا ہے, یعنی کہ وچن دروازہ ہے جو ہمیں پتر کے پاس لے کر آتا ہے. اسی کو ہم دوسرے اینگل سے دیکھیں گے. بر وہ دروازہ ہے جو ہمیں وچن میں لے جاتا ہے. بر یعنی کہ پتر, دہلت یعنی کہ دروازہ, تینوں کو جوڑتے ہیں وچن. پتر وہ دروازہ ہے جو ہمیں وچن میں لے جاتا ہے, کیونکہ وچن کون ہے؟ یہوا الوہیم. مل کر بولیں گے ہاللویا ہاللویا. تو آج ہم نے یوم شبت میں ایک اور شبت کو ہم نے لیا ہے, وہ ہے احمد. بولیے احمد. پھر سے بولے پھر سے بولے احمد. احمد کا ارتھ ہوتا ہے سچ. احمد کا ارتھ کیا ہے؟ سچ. ہاں سچائی جسے بولتے ہیں, ٹروتھ بولتے ہیں. تو ہم نے یہاں آج پورا الفابیٹ کو لکھا ہے. اس میں پانچ اکثر ایسے ہیں جو فائنل ہیں. میں چاہوں گا پاسٹر ابراہم سے کہ اس کی پوری تصویر لے لیجیے. جو بھائی بہن ہمارے فیس بک کے اوپر بھی اس اسٹڈی کے ساتھ جڑتے ہیں وہ ان باتوں کو سنیں اور سیکھیں. ہم نے آج الگ سے لے کر تب تک 27 اکشروں کو لکھا ہے. ہم کہیں گے جی آپ تو کہتے ہیں کہ بھائی اکشر ہیں. بالکل بھائی ہے, لیکن پانچ اکشر جو ہیں وہ فائنل کر کے انہیں انٹروڈیوس ان کو بتایا جاتا ہے. تو میں چاہوں گا کہ ہم ان اکشروں کو بولیں گے, اور میں چاہوں گا کہ میں بولوں کہ آپ میرے پیچھے پیچھے بولو. بولو الف ایمل ڈالر اے وا سائن خیر تیر یو تف فائنل کف لامد میم فائنل میم نون فائنل نون سامک آئین پے فائنل پے صادق فائنل صادق کف ریش شین تب. ہم نے پورا الفابیٹک جو ہے الگ سے لے کر تب تک 27 اکشروں کو ہم نے پڑھ لیا ہے. اب ہم اس کی گنتی گریں گے, ٹھیک ہے؟ ایک دو کر کے بولیے اے دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس گیارہ بارہ تیرہ, ٹھیک ہے؟ چودہویں اکشر کو ہم نے لے لیا ہے. کون سا ملا ہمیں؟ بولیے بولیے میم. پھر سے بولے میم, ٹھیک ہے؟ ایک سے لے کر ہم 13 تک آئے, اور چودہواں جو اکثر ہمیں میم ملتا ہم نے لے لیا ہے. اب ہم ایک دو کر کے آگے تب تک آئیں گے. بولیے ایک دو
तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, ठीक है। तो मैम के पीछे जो है वो भी तेरह है, मैम के आगे जो है वो भी तेरह है, और तेरह तेरह प्लस करेंगे कितने बने छब्बीस। तो युद्ध है बाब है जब हम लिखते हैं तो उसका कोड कितना मिलता है छब्बीस। तो इसका अर्थ है अक्षरों में भी यहोवा ने अपने आप को रखा है। आमीन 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 आमीन, ठीक है। पहला अक्षर कौन सा है आलेख, जोर से बोले आलेख। पहला अक्षर आलेख, बीच वाला मैम और आखिर वाला ताप। अब हमने तीनों अक्षरों को नीचे उतार दिया, बोलिए एलेफ एलेफ मैम मैम तप तप। आप बोलिए एलेफ मैम तप। आप बोलिए एलेफ मैम तप। अब तीनों को जब हम जोड़ेंगे तो क्या मिलेगा एमएन एमएन, बोलिए एमएन। जब आप सच्चाई बोलते हैं तो यीशु मसीह या यहोवा कहता है एमएन, मैं और आप बोलते हैं ट्रूथ जा सत्य जा सच्चाई, लेकिन यहोवा क्या कहता है एमएन एमएन, ठीक है। तो हमने तीनों अक्षरों को जोड़ा, एक शब्द बन गया अहमद। अब हमने इसकी वैल्यू निकाली, ठीक है। अरब की वैल्यू नम की सब की, ठीक है। तो हमें मिला 441 441। अब हमने 4 + 4 + 1 जब इनको प्लस किया तो हमें क्या मिला, बोलिए बोलिए फिर से बोले, ठीक है। अब यहां से तो हमें नीचे से तो मिल गया, अब इसको कौन सी वैल्यू बोलते हैं स्टैंडर्ड, बोलिए और कौन सी रह गई, ठीक है। अब तब कितने नंबर पे आता है, बोलिए बोलिए, और मैम चार पांच और एक। अब 14 और 22 को प्लस करो 36, बोलिए 36। अब 3 और 6 मिले, 3 और 6 को भी प्लस कर दो, क्या है ऊपर भी सिंचाई नीचे भी सिंचाई। अरे भैया वो शब्द है जो हमें ऊपर से भी 9 देता है और नीचे से भी, और आपको पता है बाइबल का 9 जो शब्द है वो हमें पवित्र आत्मा की ओर इशारा करता है। गलातियां 5:23 वचन के अंदर क्या लिखा है कि आत्मा के फल ये है, कौन सा, एक एक ही बोलिए बोलिए, ये पेड़ ऐसा है सबसे पहले इसके ऊपर फल शांति नहीं आएगा, आनंद नहीं आएगा, धीरज नहीं आएगा, दयालुता नहीं आएगी, क्या आएगा प्रेम। तो पहला फल ही नहीं अगर आएगा कुछ भी नहीं, बाकी तो फल आएंगे नहीं। ये पेड़ पेड़ की खासियत है। तो 9 जो नंबर हमें मिला है वो किसका है एमएन का, बोलिए एमएन का, फिर से बोले एमएन, ठीक है। 9 नंबर तो उसने दे दिया हमें, अब हम देखें और कोई अक्षर और कोई नंबर हमें मिलता है, ठीक है। हमने एलेफ को लिखा है, बोलिए एलेफ एलेफ लामेद लामेद फाइनल पे, फाइनल पे क्या बन गया एलेफ, जोर से बोले क्या बन गया एलेफ। अब आप बोले एलेफ लामेद फाइनल पे, फिर से बोले एलेफ लामेद फाइनल पे, तीनों को जोड़ दीजिए एलेफ, ठीक है। अब एलेफ की वैल्यू 1, लामेद की 30, पे की 80। अब तीनों को प्लस किया कितना बना 111। तो एलएफ जो है ये हमें 111, हम कहते हैं ये यहोवा क्या है एलएफ, यहोवा क्या है एलएफ, यीशु मसीह क्या है एलएफ, पवित्र आत्मा क्या है एलएफ। कभी तो हम कहते हैं पिता भी नंबर 1, पुत्र भी नंबर 1 और पवित्र आत्मा भी नंबर 1, शाबाश। दूसरा अक्षर है मैम, हमने मैम को खोला, डबल मैम आ गया, मैम और फाइनल मैम दोनों की वैल्यू निकाली, और वैल्यू कितनी निकली 80, शाबाश, बोलिए 80, ठीक है। पीछे रह गया तब, हमने तब को खोला, तब और बाब क्या बन गया तब, ये एक मोहर है, एंड के दिनों में ये मोहर लगेगी। अगर 666 की मोहर लगेगी ना तो खुदा अपने लोगों के माथे के ऊपर इस मोहर को लगाएगा। हिस्केल 9 अध्याय पढ़ लेना, वहां पर लिखा है, हिस्केल को बताया गया, स्वर्ग दूत को कहा गया कि जो यहोवा का भय मानते हैं उसकी आज्ञाओं का पालन करते हैं उनके माथे के ऊपर तब लगा दो, क्या लगा दो जी, और जिस माथे के ऊपर तब नहीं होगा वो जाएगा नरक की ओर।
अब जिसके माथे के ऊपर तब होगा वो जाएगा स्वर्ग की ओर, राज्य की ओर। ठीक है, तो हमने तब को भी खोला है, तब और वाव। ठीक है, तब की वैल्यू 400 और वाव की 6, टोटल कितनी हो गई 406। अब हमने तीनों को प्लस किया, 111 को 80 को लेकर 406 को लेकर कितने मिले 5 प्लस 9 कितने मिल गए 21। अब इनको भी हमने खोला, 7 प्लस 7 प्लस 7, अगर 3 एक यहाँ है तो 3 सत्य यहाँ, यीशु मसीह सत्य है, पिता सत्य है, पुत्र सत्य है और पवित्र आत्मा सत्य है, कंप्लीट, और कोई भी गुंजाइश नहीं है। तो तीनों को जब हमने तीनों को जोड़ा तो क्या मिला, अमित। बोलिए अमित, फिर से बोले अमित। अपने तीन वचन हमने लिखे हैं, अमित है क्या, योना 17:17 वचन जल्दी से पढ़े, अमित है क्या, सिंचाई के द्वारा इन्हें पवित्र कर, तेरा वचन सत्य है, सिंचाई कुछ और नहीं है, सिंचाई क्या है। अच्छा, इंसान सिंचाई सुनना पसंद क्यों करता है, बोलिए। आपका कोई बॉस है, आप जहां जॉब करते हैं, आपसे वो झूठ बोलना पसंद करता है ना, सिंचाई, बोलिए बोलिए सिंचाई। जज क्या सुनना पसंद करता है, सिंचाई। घर के अंदर पेरेंट्स जो है वो क्या सुनना पसंद करते हैं, सिंचाई। दोस्त से क्या सुनना पसंद करता है, सिंचाई। हर कोई सिंचाई चाहता है, पर यहां पर सिंचाई की बात हो रही है, ये संसारिक सिंचाई नहीं है, ये बिब्लिकल सिंचाई है। कौन सी, बिब्लिकल, बोलिए बिब्लिकल, ये आत्मिक बात है। कौन सी बात है, आत्मिक। पहला पत्रस 5:4-11 वचन में ऐसा लिखा है, यदि तुम बोलो तो ऐसा बोलो जैसे यहोवा का वचन, यानी कि सिंचाई, नहीं तो बोलो ही ना, नहीं तो बोलो ही ना। और जो नहीं बोलता उसको क्या बोलते हैं, बोलिए अब गूंगे रहो, आपकी रमज यहोवा पहचान लेगा कि मेरा बेटा या मेरी बेटी क्या मेरे से मांग रहा। हालेलुया, हालेलुया। सत्य के द्वारा उन्हें पवित्र कर, तेरा वचन ही सत्य है। भजनसंहिता 119:160, तेरा सारा वचन सत्य ही है। एक भी बाइबल की जो बिंदी है या एक भी अक्षर जो है जो लिखा गया है, अगर यहां भजनसंहिता 119:160 वचन में आया है कि यहोवा तेरा सारा वचन सत्य है, सारा वचन, पीछे कुछ भी गंजाइश नहीं है। यहोवा का सारा वचन क्या है, सत्य है। प्रकाश उत्पत्ति 1-1 प्रकाशन है क्या, 22:22, सब क्या है, सत्य है। आपको पता है उत्पत्ति जो पहला वचन है कहां से शुरू होता है, बोलिए बोलिए फिर से बोले बैत, एंड कहां होता है, नून पे, आमीन होता है ना, हाँ जी, वहां शुरू होता है बाराशीत से, एंड होता है आमीन से। बाराशीत का पहला ले लीजिए, आमीन का आखिरी ले लीजिए। जब आप आमीन बोलते हैं तो पीछे साउंड किसके आता है, एंड का, बोलिए बोलिए। तो जब आप बाराशीत बोलते हैं तो पहला साउंड किसका आता है, अब वहां से बैत लो, वहां से नून लो, दोनों को इकट्ठा कर दो, क्या बन गया, बैन। बैन कौन है, तभी तो उसने कहा बाइबल का सारा वचन सत्य है। यीशु मसीह ने कहा जो सत्य को जानेगा सत्य उसे आजाद करेगा, मार्ग सत्य जीवन मैं हूं। वो तो बता रहा बाइबल का सारा वचन मैं ही हूं, मेरे इर्द गिर्द ही सारा वचन घूमता है, एक एक अक्षर जो एक एक शब्द जो है यीशु मसीह कहता वो मेरी ओर इशारा करता है। जो बागेदन में घूमता था कौन था, यीशु मसीह, बोलिए यीशु मसीह। जाती खाड़ी में कौन मिला, यीशु मसीह। मूसा के साथ बातें कितने की, यीशु मसीह। तो यार एक ही है, अब मैं यीशु कह रहा हूं, यार यीशु कह लो वो तो यहोवा है, तो मैंने तो पहले क्लियर कर दिया, जब वो एक ही है, चाहे आप उसे आत्मा कहें, चाहे आप उसे यीशु कहें, चाहे उसे यहोवा कहें। हालेलुया, हालेलुया। ठीक है, तो यहां एक पिक्चर मैंने बनाई है तलवार की, तलवार को पकड़ने के लिए ऐसे एक मुठ भरी होती है, वहां से पकड़ी जाती है, आगे से थोड़ा पकड़ सकते हैं। तो मैंने लिखा अलेफ और तब, बोलिए अलेफ और तब, और ऊपर क्या लिखा है, मैम। तो तस्वीर किसकी बनाई, तलवार। इब्रानियों 4:12 वचन क्या कहता है,
तेरा वचन दो धारी तलवार से भी चौखा है। जब तलवार कहा जाए तो आप वो घोड़े के ऊपर बैठा सवार तलवार लेकर वो न समझ लेना। आपका ध्यान कहाँ चला जाए? वचन की ओर। जब लोग कहें यहोवा का यीशु मसीह का जीवन की ज्योति में, तो ज्योति ऐसी ना देखना शुरू कर देना। वचन की ओर आपका इशारा। सच्चाई जब बोली जाए, सच्चाई भी आपको कहाँ ले जाए? वचन की। मेरे तीन वचन लिख दिए, यूहन्ना 17:17, भजन संहिता 119:160 और इब्रानियों 4:12। तो कौन सा शब्द हमने देखा? आमेन। बोलिए बोलिए आमेन। बोलिए आमेन। और इसका अर्थ क्या है? सच्चाई। ये किसके साथ जोड़ता हमें? वचन के साथ। बोलिए बोलिए वचन के साथ। वचन के साथ कैसे जोड़ेगा? हमारे अंदर जब आ जाएगा, हम खुद ही सच्चाई बन जाएंगे। हालेलुया। जब ये वचन हमारे अंदर आ जाएगा, हम खुद अमेन बन जाएंगे। क्या बन जाएंगे जी? अमेन। क्योंकि हमारे अंदर क्या आ गया? शाबाश। मिलकर बोलेंगे हालेलुया। आज का शब्द जो हमने लिया अमेन, और मैं विश्वास करता हूँ कि आपने बहुत सारी बातों को सुना सीखा है। इसकी वैल्यू हमें जो मिली है वो 9 है। और आज हमने जो हमारी बिब्लिकल स्टडी आगे बढ़ेगी, उसमें 9 बातों को हमने, 9 ब्लेसिंग, 9 धन्य शब्द को मैंने लिया है। क्योंकि वचन के अंदर लिखा है कि जब यीशु मसीह पहाड़ के ऊपर गए, भीड़ को देखकर कहाँ चले गए? पहाड़ पे। बोलिए बोलिए पहाड़ पर। वहां पर आराम से बैठ गए। अब वो देख रहा था, देखना चाहता था कौन कौन आएगा। पहाड़ को बहुत ऊंचा है, और मैं कहता हूं कि गाड़ी में कम से कम 2 घंटे लगे तो पैदल कितना टाइम लगेगा? मोटा आदमी तो वैसे नहीं चढ़ सकते, क्योंकि उस समय तो रास्ते तो बने नहीं थे, और टेढ़े मेढ़े जो थे वहां से निकल कर जाना पड़ता था। आप आसान है नीचे आना पहाड़ से, पर बहुत कठिन है ऊपर जाना। आप ऊपर है ना, आपको हाथ पकड़कर नीचे गिराया जा सकता है, पर आपको बहुत मुश्किल है आकर ऊपर लेकर जाना। तो बहुत सारे लोगों ने कोशिश की होगी, लेकिन बहुत सारे लोगों में से सिर्फ कितने लोग पहुंचे? 12 लोग पहुंचे। तो आप 12 लोगों की हम स्टडी के विषय में जानेंगे, ठीक है? दूसरा आप व्हाइट बोर्ड ले आए, वहां से हम आगे बिब्लिकल बातों को लेकर पढ़े। थोड़ी सी मैं चाहता हूं कि रिपीट करें हम अपना। आज 2 भाग मैंने पहले बता दिए हैं, आज 30 भाग है। मैंने आपको बताया था ये स्टडी काफी लंबी चलेगी, क्योंकि आपको परमेश्वर के राज्य में दिलचस्पी है जी? बोलिए बोलिए हाँ जी। दोनों पहुंच आएंगे कि एक रचाएगा एक बार आ जाएगा? बोलिए दोनों, ठीक है। तो मैंने आपसे पूछना है, आपको ये आपने सबको मिलकर इस बात को जो मैंने लिखा है बोलना है, ठीक है? बोलिए क्या लिखा है मैंने? जो मन में है वही मुंह पर आता है। बोलिए बोलिए जो मन में है वही मुंह पर आता है। बोलिए बोलिए जो मन में है वही मुंह पर आता है। यीशु मसीह की स्टार्टिंग की जो प्रीचिंग है उसमें देखेंगे, क्योंकि हमने प्रेरितों के काम 1:3 देखा था, और प्रेरितों के काम 28:5 आखिरी वचन देखा था। यीशु मसीह की जो प्रीचिंग थी मुर्दों में से जी उठने के बाद, वो परमेश्वर के राज्य के विषय में। लेकिन यीशु मसीह की स्टार्टिंग की प्रीचिंग जो है वो भी आज हम देखेंगे कि यीशु मसीह ने स्टार्टिंग में क्या बोला है, ठीक? तो आज हमने एक बार फिर से, मैं चाहूंगा कि स्टडी को रिपीट करूं। पहले भाग में हमने ये देखा अपना जो विषय था वो ये रखा था, जो मन में है। बोलिए जो मन में है वही मुंह पर आता है। बोलो जो मेरे मन में है, जो मेरे मन में है वो दूसरे के मुंह पे है। बोलो मेरे मुंह पे है। कभी कभी हम दूसरे की बात नहीं बोलते। बाइबल के अंदर ऐसी तस्वीरें हैं, मैं बहुत जल्दी आपको दिखाने जा रहा हूं कि दूसरे की बातें, अपनी बातें दूसरे लोग बोलते हैं, ठीक है? बोलिए जो मन में है, जो मन में है वही मुंह पर आता है, वही मुंह पर आता है, ठीक है? अब पहले भाग के अंदर हमने क्या सीखा था? मत्ती 6:10 के अंदर यीशु मसीह ने हुक्म दिया था कि दुआ करो कि परमेश्वर का राज्य आ जाए। क्या किया जी यीशु मसीह ने? दुआ। हुक्म दिया मुझे और आपको, हुक्म दिया कि दुआ करो कि परमेश्वर का राज्य आ जाए। और दूसरी बात थी मत्ती 6:33 के अंदर, उसने हुक्म दिया कि तुम परमेश्वर के राज की खोज करो। बोलिए बोलिए
परमेश्वर के राज की खोज करो। परमेश्वर के राज की खोज करो। आज यौन शब्द है। हाँ जी, हम पिछले यौन शब्द को मिले थे। हाँ जी, तो हमारे पास 6 दिन थे। हमने पता नहीं कितना दुआ की राज्य के लिए, जहाँ खोज थी उसके राज्य के लिए थी। और तीसरे नंबर पे था मत्ती 24:14 किसका किसका प्रचार करो? राज्य का, ईश्वर के राज्य का प्रचार। ये पहले भाग में थे। दूसरे भाग में हमने क्या सीखा था? परमेश्वर के राज्य के नाम। बोलिए, परमेश्वर के राज्य के नाम। परमेश्वर के राज्य के नाम। तो कितने नाम हमने देखे थे? 7। बोलिए, पहला स्वर्ग का राज्य, दूसरा परमेश्वर का राज्य, तीसरा परमेश्वर का राज्य, चौथा परमेश्वर के बेटे का राज्य, पांचवा मसीह परमेश्वर का राज्य, छठा यीशु का राज्य, सातवा फिरदौस, सातवा फिरदौस। शाबाश। स्टोरी कहाँ से शुरू हुई? फिरदौस में है अदन है अगन। बोलिए, है अदन है अगन। है अदन है अगन। ऐसे बोले, है अदन है अगन। बोलिए बोलिए, है अदन है अगन। हाँ, इब्रानी में ऐसे भागे अदन नहीं लिखा, ऐसे है अदन है अगन। ठीक है। अच्छा, तो अब हमने पहला भाग, दूसरा भाग हमने कवर किया है। आज हम कौन से भाग में आ गए हैं? तीसरे भाग। अब पहली प्रीचिंग में यीशु मसीह ने कहा तुम्हें तैयार होना है। क्या होना जी? तैयार। किसके लिए? तैयारी के बिना आप जा सकते? एक राजा ने अपने बेटे की शादी रखी और टाइम वक्त समय नियुक्त किया, इनविटेशन दिए गए। बढ़िया बढ़िया, जैसे आप लोग हैं, बढ़िया सुंदर लोग, अच्छे लोग, पैसे खर्चने वाले लोग, अच्छा शगुन देने वाले लोग, अच्छी अच्छी भेंटे लाने वाले लोग, आपको इनविटेशन पहले दिया था, इनविटेशन दे दिया। आप लेना चाहते इनविटेशन, पर जिन्होंने लिया वो आए नहीं, पर बोलो हम आएंगे। आपके आपको इन्विटेशन दिया नहीं जाएगा, आपको दे दिया क्या है? आपके पास इन्विटेशन है, पर पता नहीं आप आएंगे या नहीं आएंगे, वो आपके ऊपर है। ठीक है, इन्विटेशन दिए गए, इन्विटेशन जिनको मिले, टाइम वक्त आ गया, राजा ने अपने बेटे की शादी के लिए अपने घर को सजा दिया, खाना तैयार कर दिया और भिन्न भिन्न प्रकार के पकवान। राजा के घर में शादी है, अगर मोदी उसकी तो फैमिली चलो नहीं है, अगर कोई कोई वैसे अडॉप्ट करके शादी करे तो आप कहेंगे मोदी के बेटे की शादी हो, जबरदस्त शादी हो, चलो हम भी चलते हैं, बड़े पकवान हो गए, ऐसे भिन्न भिन्न प्रकार से। राजा की शादी के लिए सब कुछ राजा ने तैयारियां की, इन्विटेशन दिए, लोगों का इंतजार शुरू हो गया। यार वक्त तो सही है यार, टाइम भी हो गया यार, कोई आया नहीं, मेरा घर तो खाली पड़ा है। ठीक है, जाओ भाई, एक नौकर दो नौकर गए, हाँ भी आए नहीं, ऐसे है भी मेरे है ना जमीन खेत लिए और मैं तो आज क्या करने जा रहा हूं, खेत को देखने जांच पड़ताल करने जा रहा हूं। जमीन जब तूने ली तब नहीं पड़ताल किया, चले यहाँ के बंदे तो जमीन लेता है, जमीन का आधा टुकड़ा भी लेता तो क्या करता है? जांच पड़ताल। बोलिए बोलिए, जांच पड़ताल। अच्छा, ये बहाना था, क्या था? बहाना। तैयार नहीं है ना, जो तैयार नहीं है वो क्या बनाते हैं? बहाने। ऋषभ को जब चर्चा आता है ना, आए नहीं पानी भरता, आए नहीं आंख नहीं खुली, आए नहीं निकलने लगे थे मेहमान आए, आए नहीं जॉब वालों ने फोन कर दिया, आए नहीं, ये बहाने। हालेलुया। सुने ध्यान से, उन्होंने पहले ने बहाना क्या बनाया? मैंने जमीन ली है और मैं थोड़ी सी जांच पड़ताल करने जा रहा हूं। ठीक है, राजा को बताया गया। ठीक है, और दूसरे बार वो दूसरे को तो इन्विटेशन दिया, वहां जाओ, वहां गए। वो कहता जी मैंने बैल की जोड़ी ली है, मैं जरा उसको परखूंगा, उसको देखूंगा। अच्छा, बिना आंखें बंद करके बैल की जोड़ी ले ली। तीसरा, मैंने नहीं आगे वापस, अब अब जो बहाने है ना, जो बहानेबाज है, अब मैं उनको थोड़ा सा उनकी भी डेफिनेशन आपको दे दूं, ये बहानेबाज कौन है? पहले नंबर पे बहानेबाज कौन था? जिसने जमीन का टुकड़ा लिया है। रात में जमीन देखी जाती, शादी तो रात को थी, क्योंकि यहूदियों में इस्राइलियों में शादी जो है रात को होती है, रात को, इसलिए सब फ्री होते हैं, सब आ सकते हैं। जमीन कभी भी रात को आप उसकी जांच पड़ताल नहीं कर सकते, फंस गए वो। अब किसके पास? दूसरा, किसने बहाना बनाया? बैल वाला। रात को क्या बैल की परख करेगा?
रात को बैल की परख हो सकती है? नहीं। दिन में देखी जाती है चीजें। अब तीसरे नंबर पे बोलिए बोलिए शादी, नई शादी। नई शादी जिनमें जिस जोड़े में होती है उनका दिन में प्यार होता है, रात को प्यार भी होता उनका। मुझे पता नहीं है आप लोग इसको किस बात को किस तरीके से सोचेंगे, और जो शादीशुदा है उनको पता है जब उनकी शादी हुई थी दिन में वो एक दूसरे से बातचीत करते थे। तो यारों बंदा काम शादी करके काम पे चलेगा, रात में होगा रात में वैसे ही वो डिस्टर्ब होगा, वो की प्यार करूंगा अपनी अपनी वाइफ के साथ। इस बात को आप अपने तरीके से सोचना, इसको बिब्लिकल तरीके से सोचना है। तो उसने भी क्या किया बहाना, रात को उनकी मोहब्बत का टाइम नहीं था दिन में था, उसने भी बहाना बनाया। तीनों ने क्या कर दिया बहाने। अब राजा तो बहुत पुरोहित, वो कहता मेरा घर खाली नहीं रहना चाहिए, मेरा घर भरा होना चाहिए। जाओ कहां जाओ, चौकों में सड़कों पर, चौराहों पे जाओ, सड़कों पे जाओ, जहां कोई आपको मिला ले हो आगा जी साहब। लेकिन उन दिनों में क्या होता था कि राजा जिसको ना शादी पे बुलाता था उसको एक बढ़िया पोशाक देता था पहनने के लिए, उस पोशाक को पहनकर शादी में आना होता था। सब लोगों को जो बुला जो लाए गए पकड़ पकड़ के उनको पोशाक दी, वो कहते राजा बढ़िया कपड़े भी मिल रहे हैं यार, और जाके बड़े तौर अंदर जाकर हम खाएं पिएंगे। उनको अंदर बुलाया गया, अंदर गए, एक आदमी तो कहता जी मैं नहीं पहनता कपड़े, मैं नहीं कपड़े पहनता। आगे सारे आगे एक व्यक्ति था जिसने कपड़े शादी के नहीं पहने। आज भी बहुत सारी शादियां थी, आपको देखा आप लोगों ने देखा होगा एक जैसी पगड़ी पहनी होती है, एक जैसी ऐसे अपने घरों में उन्होंने शौले डाली होती है। बोलिए क्या वो अलग अलग खरीद के लाते हैं? नहीं, एक नहीं सारा इंतजाम किया होता है, चाहे वो 10 लोग हैं चाहे वो 20 लोग हैं, उनको पता चलता है ये चाचा है, ये ताया है, ये मामा है, ये फूफा है, ये सारे वो मिलकर वो सारे उस पार्टी की शोभा को उन वस्त्रों से बढ़ाते हैं। ऐसे ही वो सबको वस्त्र दिए गए, सबने पहने, उसको भी दिए गए थे, उसने नहीं पहने। जब राजा आया, राजा आया, उसने देखा बाजी बात बहुत बढ़िया लग रहा है, घर भरा हुआ। अचानक एक जवान के ऊपर, एक व्यक्ति के ऊपर नजर पहुंची तो क्या मिला उसको? उससे पूछा गया भी, हाँ भाई तूने वस्त्र क्यों नहीं पहने? क्यों पूछा ऐसे? क्योंकि जब सबको वस्त्र दिए गए तो तुझे भी दिए गए थे, और तूने तो पहने नहीं, तूने मुझे आदर नहीं दिया, वस्त्र तो मैंने तेरे लिए भी बनाए थे, तेरे लिए भी रखे थे, तूने मुझे आदर नहीं दिया, इसलिए इसको पकड़ो जेल में डालो। हाँ जेल में, इसको वहां उस जेल में डालो जहां रोना। अच्छा कैसे होता है ये एक्शन, आप थोड़ा समझ करके दिखाएं, रोना और दांतों का पीछना कैसे होता है? हाँ सारे काम नहीं कर, घर में भी सारे काम है और बाहर भी सारे काम है। सुने अब रोना क्या है? रोना है ऐसे चीखा मार मार के रोना नहीं, अंदर से आंखें भर रहा है, बड़ी गलती, और अपने आप को काट रहा, मुझे मौका मिला था, मुझे उस आनंद में शामिल रहना था, लेकिन मैंने उस आनंद को रो लिया। आपको वस्त्र दे दिए गए हैं, यदि आज आप उसे नहीं पहनेंगे तो आपको आउट कर दिया। जब आउट हो जाता है क्रिकेट में, जब खेलते हुए आउट हो जाता है क्या होता है पता? कैसे अपने आप को बैट ऐसे मारता कोसता है अपने आप को, क्यों मुझे आउट नहीं होना? फिर वो आदमी कोसेगा अपने आप के ऊपर, जब यहोवा कह देगा आउट, मैं तुम्हें जानता नहीं, अपने वस्त्रों की संभाल करें। तो आज पहली प्रीचिंग जो यीशु मसीह की, इसको बोलते हैं पहाड़ी उपदेश, ऐसे बोलते हैं ना, बोलिए बोलिए पहाड़ी उपदेश, पहाड़ी उपदेश। और पहाड़ी उपदेश के अंदर 9 आशीषें हैं, कितनी? 9 आशीष। जब 9 हम बोलते हैं तो कहां पहुंच जाते हैं? बोलिए बोलिए आमीन। जब हम अहमद बोलते हैं तो कहां पहुंच जाते हैं? वचन में। कहां चले जाते हैं जी? दावेर में।
मिलकर बोलेंगे हालेलुया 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 हालेलुया। ठीक है, तो आज 30 का भाग हम शुरू करने जा रहे हैं और मैं चाहूंगा कि हम इस स्टडी में अपने आप को थोड़ा एक्टिव रखें ताकि हम उन बातों को सीख सके। शाबाश। ठीक है जी, भाग नंबर कितना जी? बोलिए बोलिए। क्या लिखा मैंने? सब बोले। नौ आशीषे। सब बोले। नौ आशीषे। सब बोले। नौ आशीषे। अभ्यास से सुनिए। यहाँ शरद है। क्या है जी? शरद। उस व्यक्ति को शादी में रहने के लिए राजा के वस्त्रों को पहने रखना था, तभी वो उस राजा के सामने एक मेहमान के रूप में रहता और राजा की आशीषों का भागी बन जाता। लेकिन उसने वस्त्र नहीं पहने, इसलिए उसको क्या कर दिया गया? बोलो, आउट कर दिया गया। आउट कर दिया। बोलो बोलो। आउट कर दिया गया। आप बोलना चाहते हैं? नहीं। वो जो आउट होता है वो फंसाता है, क्यों भी ऐसे जो क्रिकेट खेलते हैं बोल्ड हो जाते हैं या कैच हो जाते हैं तो क्या करते हैं अपने आप को? तो यार शॉर्ट पिच बॉल थी यार, जो सिक्स वाली बॉल, ये भी कई बार क्रिकेट खेलता आउट हो जाता तो उसको भी बड़ा गुस्सा आता था। ओहो मैं यार फंस रहा हूं। और जो आउट होगी वो फंसाएंगे, लिखा वहां रोना और दांतों का पीसना। तो यहां हर बात के लिए एक शर्त है। क्या है जी? शर्त है। लेकिन ये बातें जो है शुरू कहां से की हमें वो देखना है, क्योंकि जो हमारा टॉपिक है, जो हमारा विषय है, जो मन में है वो मुंह पे आता है। यीशु मसीह के अंदर, मन के अंदर परमेश्वर के राज्य की बातें थी, इसलिए जब तक वो जमीन के ऊपर रहा वो परमेश्वर के राज की बातें करता रहा। उसकी दिलचस्पी थी, वो चाहता था मेरे साथ चलने वाले लोग, मेरे साथ खड़े होने वाले लोग इन बातों को सुने और सीखे और राज्य के अंदर दिलचस्पी रखे, क्योंकि हमारा ये देश 70 या 80 साल का देश है। 70-80 साल। मैं 50 के करीब पहुंच गया हूँ, गोल्डन जुबली बना देंगे जल्दी से, और 20 साल और है। मैंने मैडम को कहा और 20 साल हम सहेंगे, आनंद मनाएंगे, खुशियां मनाएंगे। वो भी उनको भी बोला आप भी 20 साल और सह लो, कोई हालेलुया करते तो तुम भी इतना ही हो, हूं तुम नहीं बोलते गल बच्चे है, तुम मेरे तो ऊपर ही हो, नीचे नहीं हो आप लोग मेरे से, एक कदम आ गई है। हालेलुया। बड़े बड़े महारथी तो अभी आते नहीं है ना इस स्टडी में, अगर वहां बड़े बड़े महारथी आ रहे हो उनकी तो फिर बातें अलग है। तो हमने नौ आशीषों में पहली आशीष यीशु मसीह ने किस बात से शुरू की है? लिखा है मत्ती 5:1-3, मैं चाहूंगा 1-3 पहले पढ़े और उसके बाद मैं वैसे छोटी छोटी बातों को रिपीट करता जाऊंगा, आगे बढ़ता जाऊंगा। ना ना ना, 1 पढ़े जी। मैं इस भीड़ को देखकर, वाह जी वाह, किसको देखकर? भीड़ को देखकर पहाड़ पर चढ़ गया। हमेशा जो इंसान भीड़ में होगा, भीड़ उसकी कभी भी बातें नहीं सुनेगी। भीड़ को रोटियां चाहिए, मछलियां चाहिए, खाना पीना चाहिए ना। सुनने वाले भीड़ के लोग नहीं होते, सुनने वाले चुने लोग होते। हालेलुया। कभी कभी मैं कभी कभी हम लोग दुआ करते हैं, प्रभु जी बस इतने लोग रहेंगे, थोड़े लोग और भीड़ आ जाएंगे, भीड़ सुनेगी नहीं तुझे सुनाएगी। चार बंदे को समझाना आसान है, 100 बंदे को समझाना आसान है? चार को साथ लेकर चलना आसान है या 100 को लेकर चलना आसान है? चार को। फिर आते तो बहुत बढ़िया बात है, जितने हैं उसमें कुछ कहो। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। यहाँ पर यीशु मसीह ने बहुत बढ़िया, यीशु मसीह के बाद जो बातें थी ना वो स्टडी की बात, वो बिब्लिकल बातें थी। भीड़ कभी बिब्लिकल बातों को नहीं सुन सकती ना सीख सकती है। कुछ भीड़ के लोगों ने यीशु से कहा, प्रभु जी सारी रात हम तुझे ढूंढते रहे। कितना टाइम? सारी रात। दिन में यीशु से उनको मिले, यीशु से कहता मुझे पता है तुम मुझे क्यों ढूंढ रहे हो, तुम्हें रोटियां और मछलियां याद आती है, बच्चे थोड़ा याद आते हैं। हालेलुया हालेलुया। भीड़ वचन को नहीं सुनती, भीड़ कहेगी अब क्या होगा, अब क्या होगा। प्रॉपसी करने वाला जब प्रॉपसी करता है वो कहेगा, अच्छा भीड़ में कहेगा बस मेरा नाम को आंखें बंद करके
کے ہاتھ ہل رہا ہے, بس میرا نام اب بول نہیں پا رہا ہے, بس میرا نام بول نہیں. نام تو بولا نہیں جاتا. اچھا نام بولے گا تبھی خدا بات کرے گا. اس اسی نے کہا جہاں دو جا تین میرے نام میں اکٹھے ہوتے میں ان کے بیچ میں حاضر ہوں. نام بتانے کی بولنے کی ضرورت نہیں ہے. یسوع مسیح آپ کا اس عبادت میں آنا جانتا ہے. اچھا بچن سب کے لیے سننے والے بولیے بولیے سننے والوں کے بچن سب کے لیے نہیں, یاد رکھنا ہے بچوں وچن ہے سننے والوں کے لیے. اب بھیڑ میں سے کتنے لوگ سنتے ہیں, وچن ان کے لیے ہوتا ہے. تو اب یسوع مسیح بھیڑ کو دیکھ کر کہاں چلے گئے؟ پہاڑ پہ. بولیے بولیے پہاڑ پہ. اچھا کچھ لوگ تو سوتے ہیں, رکتا ہی نہیں یار. جو بڑے ہو گئے ہیں وہ اپنے سیانپ کو بھی تو سوچنے ہوں گے, یار یہ تو بندہ رک ہی نہیں رہا ہے, تو بڑھتا ہی جا رہا ہے. کچھ لوگوں نے پیچھے چلنے کا ہمت تو کی ہوگی, لیکن اونچائی بہت تھی, اونچائی بہت تھی. اور یسوع مسیح بڑھتے گئے بڑھتے گئے, پہاڑ کے اوپر چڑھ کر ایک سٹون ایک پتھر کے اوپر بیٹھ گئے, اور 12 لوگ پڑے. میں اس بھیڑ کو دیکھ کر پہاڑ پر چڑھ گیا, اور جب بیٹھ گیا تو اس کے چیلے اس کے پاس آئے. کون آئے؟ چیلے. بولیے بولیے چیلے. بھیڑ نہیں آئے, بھیڑ میں سے صرف 12 لوگ. کتنے لوگ؟ 12. وہ آئے یسوع مسیح کی باتوں کو سننے کے لیے, وہ آئے پرمیشور کے راجے کی باتوں کو سننے کے لیے. پڑھے جی. اور وہ اپنا منہ کھول کر انہیں اپدیش دینے لگا. اچھا دھیان سے سنیں, بھیڑ نیچے ہے سننے والے اوپر ہیں. بولیے اب یسوع مسیح پرچار کن کو کر رہا ہے؟ سننے والے. وہ کہاں ہے؟ اوپر. اب بھیڑ آپ سوچتے بھیڑ چلی گئی ہوگی؟ نہیں نہیں نہیں, بھیڑ انتظار کر رہی ہے. آئے گا ضرور. ہم تو دو تین دن سے پیچھے چل رہے ہیں, بھوک لگی ہوئی ہے, ہمیں پتا وہ آئے گا. ان کو وہ نہیں چاہیے جو یسوع نے دینا چاہتا ہے, ان کو وہ چاہیے جو وہ چاہتے ہیں. آج بھی میری اور آپ کی کبھی کبھی دعا ایسی ہوتی ہے, ہم جو چاہتے ہیں وہ یسوع سے مانگتے ہیں, لیکن جو یسوع ہمیں دینا چاہتا ہے وہ ہم لینا نہیں. کیونکہ یسوع مسیح جو دینا چاہتا ہے اس کے ساتھ ایک شرط ہے. بولو کیا ہے؟ شرط ہے. ٹھیک ہے. اپدیش دینے لگا, کیا کہا جی؟ دھنی ہے وہ. کون ہے جی؟ یہ نہیں کہا تم, وہ دھنی ہے جو من کے دین ہے. بس انہوں نے پتا نہیں تجھے 12 دے وچوں ہے یا نہیں ہے, 12 لوگوں میں تم ہو یا نہیں ہو مجھے نہیں پتا, کیونکہ اس میں یہودا بھی ہے. وہ دین ہے جہاں تو یسوع کہتا تم 12 ہی دین ہو, تم دھنے. یسوع مسیح کو ایسے کچھ نہیں کرنا چاہتا, کہتا وہ دھنے ہے جو من کے دین ہے. ان کے لیے پھل کیا ہے, آشیش کیا ہے؟ کیونکہ سورگ کا راجے انہی کا ہے. یہ سائن کر دیے, شرط ہے نا, سورگ کے راجے میں پرویش کرنے کی شرط کیا ہے؟ جو من کا دین ہے. بولیے بولیے جو من کے دین ہے. آپ کہتے ہیں ہم سورگ جائیں گے, یسوع مسیح کہتا ٹھیک ہے میری بیٹی میرے بیٹے تو سورگ جائے گا, لیکن تجھے دین ہونا پڑے گا. یعنی تو دین نہیں ہوگا. بولیے بولیے نہیں, ایک اور سورگ ہے اور وہ میری سورگ نہیں ہے بھائی. شیطان جن کو لے کر جاتا ہے اس نے بھی تو سورگ بنائی ہوئی ہے نا. لوگ کہتے ہیں ہم وہاں پر گئے, ہم نے بہت حوریں دیکھی پریاں دیکھی, یہ وہ ٹریلر ہے. ٹریلر ہمیشہ بہت زیادہ بڑھیا کر کے بنایا ہوتا ہے تاکہ لوگ انٹرسٹ رہے اس میں کہ ہم جب پوری پکچر کو دیکھیں. وہ ٹریلر پکچر تو بعد میں اپنے آپ ہی پتہ چل جاتی ہے, لیکن میرا یسوع کبھی ٹریلر نہیں دکھاتا, وہ پوری پکچر دکھاتا ہے. ہللویہ. کیا ہم نے کون سی آشیش پڑھی تھی؟ بنے ہیں وہ جو من کے دین ہے. بولیے بولیے بنے ہیں جو من کے دین ہے. سورے کا راج انہیں کا ہے. سارے کہاں سے کی اس نے اپنی پریچنگ کی؟ سورے کے راجے کے پیسے میں. اینڈ کب کیا اس نے؟ سورے کے راجے کے. اس نے جتنی بھی پریچنگ کی ہے اس نے اسی
अपना फोकस जो है इसी बात के ऊपर रखा है कि मैं अपने लोगों को वो राज दिखाऊं जिसमें रोना धोना नहीं है। क्या करते हैं जी, जब आंसू आ जाते हैं उसके बाद मोनी धोते, तोजी को तो बोलते हैं रोना धोना, रोना धोना लगे रहना, हो रही रोना फिर जाकर तो है वो रोने धोलिया फिर धोने स्वर्ग के राज्य में रोना धोना नहीं है, भूख प्यास नहीं है, रात शाम नहीं है, सूर्य चांद सितारे नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि यीशु मसीह वहां की ज्योति है, धर्मी लोग वहां सूरज की मानंद चमके। कहां से रोशनी लेंगे? यीशु मसीह से रोशनी। हालेलुया, ठीक है। तो पहली प्रीचिंग की जो पहली बात उसने शुरू की है, धन्य है वह जो मन के दीन है, स्वर्ग का राज उन्हीं का है। ये शर्त है, आपको राज्य में जाना है आपको आपको स्वर्ग मिलेगा, ठीक है जी। अब मत्ती 5:4 के अंदर हम आ गए हैं, धन्य है वह जो शोक करते हैं, क्योंकि वे शब्द ये तो रोज ही आप कर दे, जिस किसके पास जॉब नहीं है किसी ने किसी को कुछ कह दिया, ये शोक नहीं, शोक ये है कि मेरी आत्मिकता क्यों नहीं बढ़ रही, कौन सी ऐसी बात, कौन सा ऐसा काम मेरी जिंदगी में आ गया है जिसके कारण मैं तो पढ़ना चाहता हूं लेकिन मैं पढ़ नहीं पा। सौल कहता है जो काम मैं करना चाहता हूं वो नहीं करता, वो नहीं करता, और जो नहीं करना चाहता वो ही तो है शोक। हम सोचते हैं अच्छा वो शोक किसी की डेथ हो गई है उनके साथ चल जाना शोक कर, वो उस शोक के लिए आत्मिक बात हो रही है। धन्य वह जो अपने ऊपर शोक करते हैं, प्रभु तूने तो मेरे लिए सब कुछ किया पर मैंने तेरे लिए क्या किया, कभी सोचो। हम तो दुआ में तो इमोशनल होकर कहते हैं प्रभु तूने मेरे लिए सब कुछ किया, धीरे से आवाज आती तूने क्या किया। धन्य है वह जो शोक करते हैं, अगर नहीं करते तो आज अपनी जिंदगी में करना शुरू करें। शांति मांगने से नहीं है, अपनी जिंदगी को ढूंढे, अपनी जिंदगी के अंदर कौन सी ऐसी बातें हैं मुझे तो अब तक आगे बढ़ जाना चाहिए, अब तक मुझे स्टूडेंट ही नहीं रहना था, क्या बन जाना था, टीचर बन जाना। किसी ना किसी को तो मैं टीच करता, जरूरी नहीं कि मुझे पुलपट के ऊपर आकर टीच करना है, किसी ना किसी को तो मैं टीच करता। तो यहाँ पर लिखा है मेरे दूसरी जो ब्लेसिंग, दूसरी आशीष है, धन्य है वह जो शोक करते हैं वो क्या पाएंगे, शांति पाएंगे। बोले शांति, शांति शांति मांगने से नहीं है, करना पड़ेगा कुछ, उसके लिए कुछ शर्त को पूरा करना पड़ेगा। स्वर्ग सबके लिए नहीं है, शर्त है अधीन होना पड़ेगा। शांति सबके लिए नहीं है, आपको अपनी जिंदगी के ऊपर शोक करना पड़ेगा। रूह के लिए हमने मैं बचाऊं या नहीं बचा, मेरे साथ के लोग बचे हैं या नहीं बचे हैं, मुझे उनके लिए शोक उनके लिए रोने की जरूरत है। पति 5:5 के अंदर आ जाएंगे, धन्य है वह जो नम्र है, बोलिए बोलिए धन्य है वह जो नम्र है, वह पृथ्वी के अधिकारी होंगे। कुछ ना करो अधिकारी हो जाएंगे, जमीन के टुकड़े मिल जाएंगे आपको, नम्र होना पड़ेगा। दीन और नम्रता में कुछ फर्क है, अब दोनों चीजें हमारी जिंदगी में होनी चाहिए। यीशु मसीह की ये दोनों बातें यीशु मसीह ने कही है, पति 11:28 के अंदर, 28:29 के अंदर, सब गुनाह और बोझ से दबे हुए लोगों मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूंगा, मुझसे सीखो और कितना दीन हूं, मेरा जुआ उठा लो और मुझसे सीखो, वो हल्का और सहज दोनों बातें यीशु मसीह के जीवन में। कभी तो स्वर्ग के राज्य में वो गया नहीं, स्वर्ग के राज्य का वो प्रधान बन गया, उसने कहा आकाश और पृथ्वी का सारा अधिकार मेरे पास है, पिता ने सारा अधिकार किसको दे दिया, मुझे दे दिया है। मैं बताऊंगा वहां पर कौन कौन राज करेंगे, लेकिन फिलहाल हम आज उन शब्दों को देख रहे हैं, और धन्य है जो नम्र है वह पृथ्वी के अधिकारी होंगे। मत्ती 5:6
धन्य है वे जो धर्म के भूखे प्यासे हैं। क्या किए जाएंगे? व्याकृत किए जाएंगे। बोलो बोलो फिर से। व्याकृत किए जाएंगे। रिक्त सिद्ध ही जोड़ो पहला, भूखे का प्यासे का बनो। धन्य है वे जो धर्म के भूखे शाबाश शाबाश। बोलो बोलो सारे। धन्य है वे जो धर्म के भूखे और प्यासे हैं। व्याकृत किए जाएंगे। धन्य है वे जो धर्म के भूखे और प्यासे। रुक जाओ। आप सिटी लैन आप धन्य है वे जो धर्म के भूखे और प्यासे हैं। कौन तृप्ति के गिराएंगे? जो भूखे और प्यासे हैं। ये धर्म क्या? मैं मसीही बन गया, मैंने बपतिस्मा ले लिया, मैंने अन्य भाषा मैंने पवित्र आत्मा पा लिया। नहीं नहीं नहीं, ऐसी ये धर्म नहीं है। आज्ञाओं का पालन करना, मैं कितनी उसकी आज्ञाओं का भूखा और प्यासा। मैंने आज एक एक शो माइंड में एक मैंने पिक्चर भेजी है, पता चल गई। ये भी पता चल गई मेरे में जी। ये थोड़ा पता चला, पता चल गया भाई। मेरा नाम आ गया। हाँ जी। ये हटेगा कैसे नाम? नाम नहीं हटेगा। मुझे वो भेजना, मैं अपना नाम तो बताना नहीं चाहता था। कैसे भेजा? स्लो माइंड में है अबे? नहीं अटैच हो जाए पास्टर राम के साथ, स्लो माइंड में अटैच हो जाए आपको। बहुत बढ़िया बढ़िया, ठीक है। कितनी बढ़िया? बहुत बढ़िया। देखिए सब लोगों ने देखी, ये तो आप लोगों ने देखी, पाजी ने भेजी है, ये देखिए खास ही होगा। अच्छा ने देखी कि नहीं? अरे महारथी ने देखी। ठीक है जी, तो हम कौन से वचन पे आ गए हैं? धन्य है वह जो धर्म के भूखे और प्यासे हैं। भविष्य विपणन 6 आखिरी वचन 25 वचन क्या कहता है? कि यदि हम सारी आज्ञाओं का पालन करें तो ये हमारा धर्म जाएगा। धर्म कोई ऐसा नाम नहीं है कि मैं पगड़ी बांध लेता हूँ तो लोग मुझे कहेंगे ये सरदार है। मैं गले में बड़ी सी माला डाल लूं, माथे पे तिलक लगा लूं तो लोग कहेंगे ये पंडित जी। मैं दाढ़ी लंबी रखूं, मुझे काट दो, आप कहेंगे ये मौलवी है। मैं गले में बड़ी सी क्रॉस डालूं, आप कहेंगे ये फादर जी है। ये चीजें धर्म की ओर इशारा करते, लेकिन बाइबल का धर्म क्या है? उसकी आज्ञाओं का पालन है, तब आप धर्मी हैं। ठीक है जी, आगे कौन सी आशीष पे आ गए? हाँ जी, धन्य है वह जो दयावंत है उन पर दया की जाएगी। बोलिए, धन्य है वह जो दयावंत है उन पर दया की जाएगी। थोड़ा सा सॉफ्ट कर लिया करो ना। चलो दोबारा से बोलिए, धन्य है वह जो दयावंत है उन पर दया की जाएगी। शर्त है ये, पहले तुम ये करो फिर तुम्हारे साथ ये हो जाएगा। हम क्या करते हैं? हम शर्त पूरी नहीं करते, हमारे साथ होता है। ये बहुत बढ़िया चीज है दया। यीशु मसीह कितनी दया थी, यीशु मसीह भरा हुआ। बोलिए, दया से भरा हुआ। अच्छा, दया देख देख कर की जाती है? नहीं। बोलिए, मेरे और आपके अंदर जो दया ना, वो देख देख कर दया करते हैं, पर जो बाइबल की दया है उसमें देखा नहीं होता, उसमें देखा नहीं जाता। क्योंकि आप तो दया के सागर हैं, तो दया के सागर में से पानी तो कोई भी निकाल सकता है। अरे भैया, कोई कपड़े धोने के लिए निकाल सकता है, कोई बर्तन धोने के लिए निकाल सकता है, कोई नहाने के लिए निकाल सकता है, कोई दूसरे के लिए निकाल सकता है। निकालना है तो आपकी दया, चाहे वो अच्छा व्यक्ति है चाहे वो अच्छा, चुन चुन कर मत दया की क्या करें। दया आपके अंदर है, आप दया करते हैं, आप शर्तों को पूरा करते हैं, आपके साथ होता जाएगा। धन्य है जो दया अंत है उन पर दया की जाएगी। बोलिए बोलिए, धन्य है वे जो दया अंत है उन पर दया की जाएगी। छेमी अब ब्लेसिंग जो है, धन्य जो है, धन्य है वे जिनके मन शुद्ध है। आगे बोलिए, परमेश्वर को देखेंगे। हम क्यों नहीं देख पाते? मन शुद्ध नहीं। अब ऐसा फोर्टीज के अंदर कोई ऐसा कोई लिक्विड कोई डोस ऐसी कोई चीज आई है जिससे मन शुद्ध हो जाए? नहीं है। फोर्टीज हॉस्पिटल सबसे बढ़िया हॉस्पिटल है, अगर फोर्टीज के अंदर नहीं है तो फिर तो और मैक्स वगैरह जो सरकारी वहां पहुंच भी नहीं मिलेगा। अरे भैया, कोई केमिकल ऐसा बना सीधा पिए दिल में जाए और दिल बिल्कुल शुद्ध? मुझे नहीं लगता ऐसा कोई केमिकल होगा, पर मैं आपको बताना चाहता हूँ, यीशु मसीह के खून के अंदर इतनी ताकत है, वो एक दो लोगों के हृदय को शुद्ध नहीं करता,
پوری مانو جاتی کے لوگوں کے دلوں کو شدھ کرنے کی بولیے اس وچن کو वह परमेश्वर को देखेंगे कैसे बोले धन्य है वे जिनके मन शुद्ध है वे परमेश्वर को देखेंगे अब ध्यान से सुने अब एक तो है जिनके मन शुद्ध वो देखेंगे एक है जिनके मन गंदे वो देखेंगे हम पता कौन से बीच वाले आधा शुद्ध है आधा गंदा है जहां तो पूरा गंदा हो जाए जब पूरा शुद्ध है आपको पता है सौल ने कब देखा जब उसका मन पूरा गंदा था तब उसने यीशु को देखा उसका आधा शुद्ध और आधा गंदा नहीं था उसका पूरा गंदा और स्टीफन ने कब देखा जब उसका मन शुद्ध जब उसका हृदय पूरा शुद्ध था तब उसने देखा मैंने तो आपको बता दिया हम कौन से हैं बीच वाले ना तो धर्म है ना गुनगुने आज से एक दूसरे को क्या बोलेंगे हम आप गहने में नहीं बोले भाई हाँ गुनगुने कैसे हो अच्छा लगेगा आपको तो स्वर्ग दूत तो ऐसे बुलाते होंगे हमें अरे भैया अच्छा परमेश्वर को कौन देखेंगे जिनके मन शुद्ध हैं या गंदे हैं वो क्यों कहने से डरते हो सौल कत्ल करने वाला लोग था आदमी था उसने बहुत सारे लोगों को कत्ल करा बहुत सारे लोगों को मारा बहुत सारे लोगों को जेलों में बंद किया बेइज्जत किया क्या अच्छे दिन वाले करेंगे नहीं कौन से दिन वाले नहीं। अच्छा इसे ऐसे करें दोबारा से गंदे दिन करें ये नया मिलेगा जो एक बार स्वर्गीय वरदानों का टेस्ट कर लेता है फिर तो वे सीधा रोना और दांतों का फिर तो और भी है जी फिर नहीं है दोबारा कोई चांस नहीं है धन्य है वह जिनके मन शुद्ध है जिसको देखेंगे परमेश्वर को ठीक है अब कौन सी ब्लेसिंग में आ गए ठीक है धन्य है वह जो नेक कराने वाले हैं ठीक हो अच्छा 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 उनके लिए शर्त पूरी क्या होगी फिर हम तो ऐसे उसको पिता कहते हैं और जब मेल कराने की बात आती है छड्डो मेल मूल खाती हो रही है आपस में भी मेल कराना और लोगों का यहोवा के साथ भी मेल कराना आपस में भी मेल कराना और वो कौन होंगे परमेश्वर के पुत्र कहलाएंगे आपको कहने की जरूरत नहीं पड़ेगी हम परमेश्वर के पुत्र हैं आपकी आइडेंटिटी हो जाएगी लोग आपको कहेंगे ये परमेश्वर की बेटी है ये परमेश्वर का बेटा है हालेलुया हालेलुया चलो जी आगे वाली आठवीं अच्छा हमने पहले क्या पढ़ा था धर्म के बारे में चौथे में अब क्या पढ़ रहे हैं जो आज्ञाओं के कारण आज्ञा पालन करेंगे आपके ऊपर सताव आएगा पता कौन लोग नहीं लेकर आएंगे शैतान आएगा लोगों के पीछे से वो चाहेगा कि ये सिर्फ प्रभु प्रभु करें और जो प्रभु कहता है वो ना करें वो ना करें धन्य है वह जो धर्म के कारण सताए जाते हैं और आखिरी हमने शुरू ब्लेसिंग जो थी स्वर्ग के राज्य से की थी और एंड जो है कहां कर रहे हैं स्वर्ग के राज्य ये तो फिर हमारे साथ टच कर जाएगी ये बात आत्मा वचन पढ़े धन्य हो धन्य है आत्मा धन्य है वे जो धर्म के कारण सताए जाते हैं क्योंकि स्वर्ग का राज्य उन्हीं का है बोलिए आप धन्य है वे जो धर्म के कारण सताए जाते हैं स्वर्ग का राज्य उन्हीं का है अभी तक तो इतनी बड़ी नौबत नहीं आई कि लोग हमारे अंगेज हो गए हो हमारा खाना दाना बंद कर दिया हो ऐसे अभी तो इतना सौ नहीं आया अभी तो उस पीरियड में है जहां सब कुछ अच्छा हो रहा है सब कुछ बढ़िया चल रहा है अभी इतना कोई ज्यादा नहीं है आप 20 बाइबल अपने घर में रख सकते हैं एक टाइम आएगा ऐसे बड़े सारे देश हैं जहां पर बाइबल रखना क्या है
सजा होती है वो है सताओं। वहां किसी को बाइबल पढ़ रहा है, किसी ने देख लिया, कंप्लेन कर दी, जैसे दानियल दुआ कर रहा था, किसी ने देख लिया, जाके राजा को बताया, पकड़ो उसे, कहा कर क्या करो उसके साथ। हाँ, आसमान के नीचे जमीन के ऊपर कोई नई बात नहीं है, आकाश के नीचे जमीन के ऊपर कोई नई बात नहीं है। उपदेशक 1:9 के अंदर लिखा है इतिहास दोहराया जाएगा। क्या होगा जी? इतिहास दोहराया जाएगा। दानियल के समय का इतिहास क्या था? दुआ नहीं करनी। दानियल के समय का इतिहास क्या था? किसी के आगे सिजदा नहीं करना। और जो दुआ करेगा क्या होगा? सजा होगी। और जो आज्ञा का पालन करेगा आग की भट्टी में डाल दिया जाएगा। अभी तो हम उस पीरियड में हैं कि जहां बिल्कुल सब कुछ ठीक है, लेकिन बहुत जल्द वो पीरियड शुरू होने वाला है जब आप दुआ करेंगे आप गैर कानूनी माने जाएंगे, जब आप वचन की पालना करेंगे आपको गैर कानूनी माना जाएगा, और जो गैर कानूनी बातें होंगी उसकी सजा दंड दिया जाएगा। अब आगे हम 9वीं आशीष में, ये तो हमारे साथ जुड़ती है। क्या लिखा मैंने पढ़े? धन्य हो तुम जब मनुष्य के कारण। धन्य है तुम। अब हमारे ऊपर बात आ गई है, पहले तो बात शर्तों पे चलती आ रही है, लेकिन यहाँ पर बहुत शर्तें रख दी गई हैं मेरे और आपके लिए। पढ़े जी इस वचन को, पढ़ दीजिए 5:11। धन्य हो तुम जब मनुष्य मेरे कारण। किसके कारण? यहोवा यीशु मसीह कहता है मेरे कारण तुम्हारी निंदा करे। क्या करे? निंदा। और सताए। ये निंदा से बात खत्म नहीं होगी। हो सकता है जहां आप जॉब करते हैं आपको वहां से आउट कर दिया जाए, हो सकता है जिस जगह पड़ोस में रहते हैं आपके सारे लोग आपके खिलाफ खड़े हो जाएं, हो सकता है कि बड़ी बात नहीं है, मैं ये नहीं कहा तो हो गई होगा, हो सकता है ऐसे भिन्न भिन्न प्रकार से आपके ऊपर सताव आए, ऐसे भिन्न भिन्न प्रकार के आपके ऊपर दोष लगाए जाए, लेकिन आगे और झूठ बोल बोल कर तुम्हारे विरोध में सब प्रकार की बुरी बातें कहे तब आनंदित। क्या करना? आनंदित तब खुशी मनाने। हम खुशी कब मनाते? जब हमारी दुआ का उत्तर आ जाता है। हम कब खुशी मनाते? जब बरकत मिल जाती है। हम खुशी कब मनाते? जब हमें चंगाई मिल जाती है। क्या बोलते? हम खुशी कब मनाते? जब सब कुछ ठीक। नहीं, यहाँ पर क्या लिखा है? खुशी कैसे होनी चाहिए आपके? आनंद कब होना चाहिए? जब आपके ऊपर दोष लगे, जब आपको सताया जाए, जो बातें आपने काम आपने नहीं किए, झूठ मूठ वो आपके ऊपर थोपे जाए, तब क्या करना है? आनंद बना। तब तो हम कहते लो हमने तो ये बात कही नहीं, मेरे मुंह से कराओ, मेरे सामने। जिस दौड़ में हम दौड़ रहे हैं आसान है? बोलिए नहीं, आसान नहीं, रास्ता सकरा है। अभी भी फैसला ले लो, चौड़ा रास्ता भी कौन सा बंद हो गया है? वो तो इंतजार कर ही रहा है। आमीन बेटी मेरे बेटे, वो भी ऐसे की तरह आ भी जा। फिर बोलेंगे हालेलुया। अब ये शर्तें अगर आप घर जाकर इन बातों को पढ़ेंगे तो आपको लगेगा वाकया ही ये रास्ता सकरा। पर जो चल पड़ते हैं कोई भी ताकत उन्हें रोक नहीं सकती, कोई भी हुकूमत उन्हें रोक नहीं सकती। हालेलुया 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 हालेलुया। तो यीशु मसीह ने अपनी अपने पहाड़ी उपदेश के अंदर उसने बताया कि मेरे राज्य के अंदर वो लोग होंगे जो मेरी बातों को सुनकर उन्हें पूरा करेंगे। इसलिए यूहन्ना 15:7 वचन के अंदर उसने क्या कहा? तुम मुझ में और मेरे वचन तुमने, बोलिए मेरे वचन तुमने, मेरे वचन तुमने, सारे वचन किसके हैं? यीशु मसीह। दीन किसने कहा हो जो? यीशु मसीह। दया किसने कहा करो? यीशु मसीह ने। धर्म के भूखे और प्यासे किसने कहा हो जो? यीशु मसीह ने। शुद्ध मन का रो किसने कहा? यीशु मसीह ने। यीशु का उपदेश है। हालेलुया हालेलुया। यदि मैं और आप यीशु को अपना प्रभु मानते हैं तो फिर उसकी बातों को भी हम मानेंगे, और जब हम उसकी बातों को मानेंगे
तो फिर हम अगर उसे प्रभु प्रभु कहते हैं तो वो प्रभु प्रभु कहना मेरे लिए आपके लिए आशीष का कारण बनेगा। आमीन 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 आमीन। हालेलुया हालेलुया। अरे दिलचस्पी रखनी है स्वर्ग के राज्य में और ये बातें मेरी और आपकी जिंदगी में पूरी होनी बहुत ही जरूरी है। आमीन आमीन। शबशलोम शबशलोम। मैं उन सब अपने भाई बहनों को शबशलोम बोलता हूँ।